وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم ناظرین کرام، آج کی اس نششت میں اس موضوع کو لے کر میں حاضر ہوا ہوں، وہ موضوع ہے محبت رسول اور اس کے تقاضے. ناظرین کرام، اس دنیا کے اندر ہم آپ اور سب کا یہ مشاہدہ ہے کہ کوئی بھی انسان کسی بھی قسم کا کوئی پیشہ اختیار کرتا ہے، کوئی ہنر سیکھنا یا اسے کرنا چاہتا ہے، تعلیم کا میدان ہو، تجارت کا میدان ہو، کھیتی باڑی کا میدان ہو، دنیا کے کسی بھی گوشے میں کسی بھی طرح کا کوئی بھی کام ہم کرنا چاہتے ہیں، تو سب سے پہلے ہمارے سامنے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم جو فیصلہ کر رہے ہیں اسے کس حد تک چاہتے ہیں، اس کے لیے ہمارے دل کے اندر کس انداز کی خواہش ہے، کس انداز میں وہ فن، وہ پیشہ، وہ ہنر ہمارے نزدیک محبوب ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان اگر دل سے کسی چیز کو نہیں چاہے گا تو یقین جانیے اس کا اٹھایا ہوا وہ قدم، زبردستی کیا گیا وہ کام، نہ چاہتے ہوئے اختیار کیا گیا وہ پیشہ، اس میں وہ نہ تو کامیاب ہوگا نہ ترقی کرے گا. جب یہ ایک ایسی چیز ہے جسے ہر شخص اس چیز کو سمجھتا ہے، یہی حال بعینہ دین کا بھی. اللہ رب العزت نے ہمیں جس دین کا مکلف بنایا ہے، ہمارے لیے جس نبی کو آئیڈیل اور نمونہ بنایا ہے، ہمارے لیے جن کے احکام کو لازم اور واجب قرار دیا ہے، ان کی محبت، ان سے عقیدت اور ان پر بھروسہ اور ان کو چاہنا، یہ چیز اللہ رب العزت نے سب سے پہلے رکھا ہے. چنانچہ اللہ اس کے رسول کی محبت ہمیں دنیا کے اندر سب سے زیادہ ہونی چاہیے. یہ زبان سے اگر ہے، دل سے نہیں ہے، تو جس طرح سے زبان سے کہنے والا دل سے اپنے پیشے سے مطمئن نہ ہونے والا شخص ناکام و نامراد ہوتا ہے، یہی حال بعینہ ہی ہمارے دین کا بھی ہوگا. اگر ہم زبان سے اللہ رب العزت کی محبت، اس کے رسول سے محبت، اس کی کتاب سے محبت، اس کے رسولوں سے محبت، اس کے دین کے ائمہ اور علماء سے محبت، اگر ہماری یہ محبت زبانی رہی، تو پھر ایسی صورت میں ان کے بتائے ہوئے طریقے، ان کے سنائے ہوئے موائد حسنہ، ان کے بتائے ہوئے دینی اصول و ضوابط ہمارے دل میں جگہ نہیں بنا سکتے، ہمارے عمل میں وہ چیز داخل نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ ہمارے دل میں جگہ ان کے لیے نہیں ہے. اب آئیے دیکھتے ہیں کہ محبت کہتے کسے ہیں. محبت یہ دل کے رجحان، طبعی اور قلبی میلان کا نام ہے، جسے انسان دیکھ کر کے، چھو کر کے، سن کر کے، سونکھ کر کے، پوچھ کر کے، عقل کے ذریعہ دل پر اتارتا ہے، اور جس کو دل میں اتارنے کے بعد اسے خوشی محسوس ہوتی ہے. اگر اس چیز کا حصول نہ ہو، اسے دیکھ نہ سکے، پا نہ سکے، تو ایسی صورت میں وہ مایوس ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے. معلوم ہوا کہ دل کے اندر مکمل طور پر کسی چیز کو جگہ بنا لینا اور پھر اس کے مطابق اعضا و جوارے کو آمادہ کرنا، اس کا نام محبت ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری محبت جو ہے یا ہونی چاہیے کس انداز میں ہے، کیسی ہے. جب ہم محبت کی تاریخ پڑھتے ہیں، محبت کے سلسلے میں لوگوں کی داستان پڑھتے ہیں اور محبت کرنے والوں کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں، تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ دنیا میں جتنے لوگوں نے جن سے بھی محبت کی ہے، وہ تین طرح کی رہی. یا تو یہ محبت
तबई है या ये महब्बत अकली है या महब्बत शरई है। तबई महब्बत ये है कि एक इंसान अपने बाप से महब्बत करता है, अपने भाई से महब्बत करता है, अपनी माँ से महब्बत करता है, अपने रिश्तेदारों खूनी रिश्तेदारों से महब्बत करता है, ये फितरी महब्बत है, तबई महब्बत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या ये महब्बत तबई है? अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहुम उम्महातुहुम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां हमारे लिए रूहानी माँ, और जब वो माँ हैं तो फिर ऐसी सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रूहानी बाप हुए। अब बाप और माँ जब ये हुए तो फिर ऐसी सूरत में ये महब्बत हमारी तबई हुई। जिस तरह से माँ बाप से इंसान इसलिए नहीं महब्बत करता है कि वो कहते हैं कि आप हमारे बेटे हैं, माँ कहती है मैं तुम्हारी माँ हूँ, बल्कि इसलिए कि ये फितरी महब्बत, ये खूनी रिश्ता है। इंसान फितरतन अपने माँ बाप से महब्बत करता है। महब्बत की दूसरी किस्म जिसको अकली महब्बत करते हैं, जहनी तौर पर इंसान किसी से क्यों महब्बत करता है, अकल का क्या तकाजा है? अकल का तकाजा ये है कि दुनिया के अंदर लोगों ने जो महब्बत की है वो तीन चीज़ों से मुतासिर होकर के महब्बत की, या तो किसी के हुस्न और जमाल यानी रंग रूप और जिस्म की बनावट की बुनियाद पर, शक्ल व सूरत के बेहतर होने की सूरत में इंसान किसी की खूबसूरती से मुतासिर होकर किसी से महब्बत करता है, या इसी तरह से किसी शख्स के अंदर कोई खूबी है, कमाल है, इल्मी अमली बहादुरी इस किस्म की चीज़ें, या फिर इंसान किसी से महब्बत इसलिए करता है कि उसके एहसान तले दबा हुआ है, उसने उसको इस कदर नवाजा है, उसके साथ इस कदर अच्छा बर्ताव किया है, इस तरह से अच्छे अखलाक से पेश आया है कि इंसान उस शख्स से उसकी महब्बत ये उसकी मजबूरी बन गई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में, आपकी सीरत में अगर हम इस तीन नाहियों से देखते हैं तो हमें ये तीनों चीज़ें पूरे तौर पर बदरजे अतम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में मिलती है। पहली चीज़, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम जो मोहब्बत करते हैं आपके जमाल के हिसाब से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा खूबसूरत थे। हसन इब्न साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जानिब मंसूब एक शेर है, वह अहसन मिन का लम तरा कत आइन व अजमल मिन का लम तलद निसा, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा खूबसूरत, ज़्यादा खूबसूरत शक्ल व सूरत और बनावट के एतबार से आपसे ज़्यादा हसीन व जमील लम तरा कत आइन आँखों ने कभी देखा नहीं, व अजमल मिन का लम तलद निसा, और आप जैसा खूबरू खूबसूरत किसी माँ ने जना नहीं। खूबसूरती सिर्फ रंग के गोरे होने से नहीं है, खूबसूरती इंसानी जिस्म की बनावट, इंसानी जिस्म की साख्त, इंसान के कदो कामत, इंसान के चमड़े और जिस्म की दीगर आज़ा का बेहतरीन और मुतवाजिन अंदाज होना और फिर उस पर रंग का बेहतर होना, ये दोनों चीज़ें हसीन और जमील के अंदर दाखिल हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हद दर्जा खूबसूरत थे। सहाबी कहते हैं, जाबिर बिन समरा, कान मिसल शम्स वल कमर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरज और चाँद की तरह से थे। अम्मा आयशा फरमाती हैं कि रात में एक तरफ चाँद को देखती और एक तरफ आप सल्लम के चेहरे को देखती तो आपका चेहरा 14वीं रात की चाँद से ज़्यादा चमक रहा होता था। अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल तक खिदमत की, घर बाहर सब रहे, वो कहते हैं, कान अजहल लौन व कान अरकुहु कल्लुलु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद और अच्छे शक्ल वाले थे, आपका पसीना मोतियों की तरह से था। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से किसी ने कहा था, हुस्न यूसुफ दम ईसा यद बैगादारी आँचा खूबा हमादार तू तनहादारी, ये दूसरी खूबियाँ जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपसे पहले अंबिया को अकेले अकेले दी थी, किसी के यहाँ खूबसूरती है जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के यहाँ, किसी के यहाँ मुर्दों को अल्लाह की इजाज़त से ज़िंदा करने की सलाहियत जैसे ईसा अलैहिस्सलाम, और भी दीगर मौजज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दीगर अंबिया को दिए थे,
उन तमाम खसूसियात को अलग अलग दिया था। शायर कहता है वो सारी खूबियाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर थी। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ खूबसूरती का जो पहलू है जिसकी वजह से लोग एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, ये भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ सबसे ज़्यादा है। और एक मुसलमान होने के नाते हमारी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि शमाइल नबवी जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस्मानी साख्त वगैरह का जिक्र है उनको पढ़ें और उनको सुनें ताकि हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारे दिलों में मोहब्बत पैदा हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की दूसरी वजह आपका कमाल है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत सबसे ज़्यादा कामिल थी इंसानों में। चुनांचे जब आप पर नबूवत का बारे गिरां डाला गया, बोझ डाला गया और आप परेशान हुए और घर में आते हैं, तो आपके इसी कमाल का ज़िक्र सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इन अल्फाज में बयान करती हैं। जब आप सल्लम ने कहा मुझे तो अपनी हलाकत का खौफ हो रहा है, मुझे डर लग रहा है कि मैं ज़ाय हो जाऊँगा, अम्मा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं हर किसी ऐसा नहीं हो सकता, अल्लाह ताला आपको कभी ज़ाय और रुस्वा नहीं कर सकता। आप तो रिश्तेदारियों को जोड़ते हैं, बोझ को उठाते हैं, बेसहारा लोगों को सहारा देते हैं, मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं, मुश्किलात में लोगों के काम आते हैं। ये वो कमाल है आपके यहाँ जो कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला आपको ज़ाय नहीं करेगा। इसी तरह से खादिम में रसूल अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ कैसा कमाल था कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल तक खिदमत की और कभी ऐसा नहीं पाया मैंने कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी काम को उन्होंने कहा करने के लिए नहीं किया तो आपने उफ कहा हो, और किसी काम के ताल्लुक से आपने कभी मुझसे ये नहीं कहा कि तुम्हें ये करने के लिए कहा था क्यों नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमाल को देखना हो तो हज़रत अम्र इब्ने आस का वाक़या देखिए कि उनसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने अच्छे अंदाज में पेश आए और सबके साथ पेश आते थे कि लोग सोचते थे कि शायद सबसे ज़्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे मोहब्बत करते हैं। अम्र इब्ने आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सोचा कि शायद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे सहाबा में मुझसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। पूछ बैठे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके यहाँ सबसे महबूब कौन है, तो आपने कहा कि आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। फिर पूछा मर्दों में तो कहा कि अबू बकर, फिर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। फिर उनको एहसास हुआ कि शायद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हुस्न खुल्क सबसे ज़्यादा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा बहादुर भी थे। इंसान किसी की बहादुरी की वजह से भी किसी से मोहब्बत करता है, उसको कामिल समझता है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कान अशजा नास, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा बहादुर इंसान थे। एक दफ़ा अहले मदीना ने एक डरावनी सी आवाज़ सुनी और लोगों को ये महसूस हुआ कि शायद बाहर से किसी ने हमला किया है जिसके हमले की खबर हम सुन रहे थे। अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि लोग इकट्ठा हुए कि ताकि एक जमात की शक्ल में उनका मुकाबला किया जाए, और एक टीम की शक्ल में जब निकले तो क्या देखते हैं कि तने तनहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा मुआयना करके आते हैं, हमारा इस्तकबाल करते हैं और कहते हैं डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, कहीं कोई चीज़ नहीं है, सब मामला ठीक ठाक है। नाज़रीन किराम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा बहादुर थे। अफसोस होता है कि जब बहादुरी का जिक्र आता है तो हमारे जहनों में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आते हैं, और वही शेर खुदा और बहादुरी के वस्फ से मुत्तसिफ होते हैं। लेकिन हमें थोड़ा और आगे बढ़ने की ज़रूरत है कि यही अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कह रहे हैं कि आप सबसे ज़्यादा बहादुर थे। सुनद अहमद की एक रिवायत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कुन्ना इज़ा मर्रल बस, जंगों में जब घमासान शुरू होती थी, जब इंतहाई सख्त अंदाज का मोड़ आता था और ख़तरा महसूस होता था कि दुश्मन हमें तहस नहस कर दे, तो कहते हैं इत्तकीना बे रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढाल बना लेते थे, आपके सामने छिपने की कोशिश करते थे, और हम में से दुश्मन से सबसे ज़्यादा करीब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मालूम ये हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
बहुत ही ज़्यादा बहादुर इंसान थे। तो इंसान का बहादुर होना, इंसान का अच्छे अखलाक का पैकर होना कि क़ुरान ये कहे इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, आप अखलाक के सबसे आला मकाम पर फाइज हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इन सिफात के हामिल हैं लिहाजा महब्बत के हकदार भी आप ही हैं। महब्बत के असबाब में से तीसरा सबब एहसान होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का जो भी मुताला करता है तो आपको मोहसिन इंसानियत रहमतुलिल आलमीन ही कहता है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात उम्मत पर बेशुमार हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो मेरी उम्मत को जिस तरह से साबका उम्मतों को मुकम्मल तौर पर हलाक व बर्बाद कर दिया, इस तरह से हमारी उम्मत को हलाक व बर्बाद मत करना। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे ऊपर एहसान के जुमला मज़ाहिर में से एक मज़हर है। और यही क्या, बल्कि क़ुरान ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज़्ज़त को बतौर एहसान कहा, लक़द मन्ना अल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअथ फ़ीहिम रसूलन मिन अन्फुसिहिम, अल्लाह ने मुसलमानों पर, मोमिनों पर, सारी इंसानियत पर एहसान किया है कि उन्हीं में से रसूल को भेजा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के तहीं कितने मोहसिन थे उसका जिक्र आगे आएगा, अलबत्ता एक दो मिसालों से इस मामले को अंजाम तक पहुंचाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा, एक सही रिवायत में आता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु तस्लीम की दुआ का जिक्र किया, जिसमें उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कहा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन्होंने इन अज़ललना कसीर मिनन नास, इन्होंने बहुत सारे लोगों को गुमराह कर दिया है, अगर तू बख्श दे तो ऐसे सूरत में तू गफूरुर रहीम है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम का भी जिक्र किया, जिसमें उन्होंने यही दुआ की थी कि इन तुअद्दिबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िरलहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, कि अल्लाह अगर तू अज़ाब देगा तो ऐसी सूरत में ये तेरे बंदे हैं, और अगर तू बख्श दे तो फिर ऐसी सूरत में तू ग़ालिब और हिकमत वाला है। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ना कह करके कहा अल्लाहुम्मा उम्मती उम्मती, जब आपने ये बात कही तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्रील अमीन को भेजा और कहा कि जाके पूछो कि उन्हें क्या चाहिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब ये फरमाइश जाकर जिब्रील अमीन बयान करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस मौका पर कहा कि हम ज़रूर ऐ नबी आपको आपकी उम्मत के सिलसिले में राज़ी कर देंगे, आपको तकलीफ़ नहीं देंगे। नादरीन किराम, गुज़श्ता कौमों को जो हलाक किया गया है, जो बर्बाद किया गया है, उस जैसी बेशुमार खामियां आज हमारी उम्मत में मौजूद हैं। नाप तौल की कमी, इसी तरह से अशिया में, चीज़ों में मिलावट की कमी, जिसकी वजह से कौम शुएब को हलाक किया गया, शिर्क, कुफ्र, बुतपरस्ती, क़ब्र परस्ती, शख्सियत परस्ती, इस किस्म की जो बीमारियां हमारे माशरे में राइज हैं, ये सबका उम्मत में मौजूद थी। इसी तरह से हम जिन्स परस्ती की बीमारी जो शुरू हुई है, कौम लूत इसके शिकार थी, लेकिन इन तमाम चीज़ों के बावजूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उम्मत मुहम्मदिया को उमूमी अज़ाब से महफूज रखा है। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसान का नतीजा है। ताइफ में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया गया था, मलके जिबाल नाजिल हुआ था, उस मौका पर उसने यही कहा कि अगर आप इजाज़त दें तो दोनों पहाड़ियों को हम मिला करके तहस नहस करके रख दें। उस मौका पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तकलीफ़ हुई थी। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब पूछा तो आपने यही कहा कि सबसे ज़्यादा तकलीफ़ मुझे उस वक्त दी गई थी, लेकिन मलके जिबाल के पूछने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही कहा कि हो सकता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनकी नस्लों में से ऐसे लोगों को निकाले जो कि दीन पर चलें, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके हक़ में बद्दुआ नहीं की। नतीजा यही हुआ कि बाद में हिंदुस्तान के अंदर सबसे पहला मुस्लिम हुक्मरान, मुस्लिम हमलावर, दीन का दाई जो आया वो मोहम्मद बिन कासिम, इसी बनू सकीफ ताइफ का जो कबीला था उसी से थे। नादरीन किराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात के बहुत सारे मज़ाहिर हैं, लिहाजा हमें ये सोचना है कि मोहब्बत का ये तीनों तरीक़ा, तीनों असबाब, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर बदर्जे अतम पाए जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का की तीसरी किस्म शरई मोहब्बत है, यानी हम मुसलमान हैं तो फिर ऐसी सूरत में हमारी ये ज़िम्मेदारी है
कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़ुरान करीम के अंदर 8 चीज़ों का ज़िक्र किया है और कहा है अगर इन 8 चीज़ों को अल्लाह और रसूल की मोहब्बत पर तुमने मुकद्दम कर दिया तो फिर ऐसी सूरत में फ़तरबसु हत्याती अल्लाह, तो अल्लाह के अज़ाब का इंतज़ार करो। मालूम क्या हुआ, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत दुनिया की तमाम मोहब्बतों पर फ़ायख़ होनी चाहिए। अल्लाह ताला फरमा रहा है कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक़तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिन तरदौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फ़तरब्बसू। कहा कि तुम्हारे आबा से, आबा में बाप, दादा, चचा वगैरह भी आ सकते हैं, अबना से, अबना में बेटे, पोते, बेटियां ये आ सकती हैं, वह इख्वानुकुम भाई, चाहे सगे हों चाहे चचेजाद हों, सारे भाई आ सकते हैं जिनसे इंसान मोहब्बत करता है। इसी तरह से फरमाया वह अज़वाजुकुम बीवियां, और बीवी है तो उनके शौहर, और उसके बाद फरमाया वह अशीरतुकुम इन करीबी रिश्तेदारों के अलावा दूर के भी रिश्तेदार जिनसे इंसान मोहब्बत करता है। फिर फरमाया वह अमवालुन इक़तरफ्तुमूहा वो माल, जायदाद, प्रॉपर्टी जिनको इंसान ने कमाया है, और सातवीं चीज़ तिजारत, और आठवीं चीज़ बिल्डिंग, बंगले, महल्लात। इन तमाम आठों चीज़ों के बाद फरमाया वो मसाकिन तरदौना अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही, अगर ये आठों चीज़ें तुम्हारे यहाँ अल्लाह उसके रसूल से ज़्यादा महबूब हैं, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह से ज़्यादा महबूब हैं, तो तुम्हें इंतज़ार करना चाहिए अल्लाह के अज़ाब। होया कि दुनिया की तमाम चीज़ों से ज़्यादा हमारे निगाह में अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत होनी चाहिए। यही वजह है कि एक दफ़ा सैयदना उमर ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम्हारे यहाँ सबसे ज़्यादा महबूब कौन है, तो उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी अपनी जान के बाद सबसे ज़्यादा महबूब आप। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अभी तुम सही मानों में मोमिन नहीं। एक तरफ जहाँ ये है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने पूरे उसका जायज़ा लेकर इस तरह से बतलाया, और दोबारा जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो फिर कहा कि ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मेरी जान से भी ज़्यादा मेरे नज़दीक अज़ीज़ हैं। तब आपने फरमाया अलआन या उमर, ऐ उमर अब तुम जा कर के सही मानों में मुसलमान हो। यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हकीकत को एक हदीस के अंदर वाज़ह किया لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين। तुम में से कोई भी शख्स उस वक्त तक सही मानों में मोमिन हो ही नहीं सकता जब उसके यहाँ मैं, उसके अपनी वालदैन, उसकी अपनी औलाद और तमाम लोगों से ज्यादा महबूब हो जाए। ये हकीकी तौर पर होनी चाहिए, ये कल्बी तौर पर होनी चाहिए, ये दिली तौर पर होनी चाहिए, जुबानी तौर पर नहीं होनी चाहिए। इसी तरह से हजरत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने कुफ्र के आलम में जब इस्लाम नहीं लाए थे उस वक्त का बयान करते हैं कि मैंने किसी को ऐसा नहीं देखा मोहब्बत करने वाला जितना कि मैंने अस्हाब मोहम्मद को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हुए देखा। नाज़रीन किराम, सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के दिलों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस कदर मोहब्बत थी उसका जिक्र आगे देखेंगे। वह ख़त्म हुआ, अब इजाज़त दें, इंशाल्लाह आगे मज़ीद सुनेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।